हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। आज हम ये सीलिंग फैन का वायरिंग चेंज करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलो ठीक है, देखते हैं कैसे चेंज करते हैं। पहले हम ये वायर जो अलग अलग कर लेंगे। सीलिंग फैन का वायरिंग चेंज करना दोस्तों बहुत ही आसान है, लेकिन थोड़ा सावधानी से हमें करना चाहिए कोई भी काम। ठीक है दोस्तों, हम ये खोल लेते हैं क्लैंप। ठीक है दोस्तों, अलग अलग कर लिए इसको हम। ये जो है 1 2 3 नट खोलेंगे। ठीक है दोस्तों, हम इससे दोस्तों पहले खोलने से पहले हम इसको मार्किंग कर देंगे, ताकि बैठने में फिटिंग जो आसानी हो इस तरह से। ठीक है दोस्तों, वीडियो में हम फिटिंग करेंगे, इसी मार्किंग को देख के इसी लाइन में फिटिंग कर देंगे। चलिए दोस्तों, हम इसको खोलते हैं पेचकस की मदद से। तो वीडियो लंबा हो सकते हैं, लेकिन आपको फुली जानकारी दे रहे हैं दोस्तों, किस तरह से वायरिंग चेंज करना है। दोस्तों इस चैनल को लाइक करिए और सब्सक्राइब कीजिए। आप नए हैं तो बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जो भी नया वीडियो आए आप लोगों के पास सबसे पहले वीडियो पहुंचे। ठीक है दोस्तों, दोस्तों थोड़ा हम हैमर से ठोकने की कोशिश करेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों खुल गई बॉडी, और हम इसको आसानी से बाहर निकालते हैं। ये वायरिंग खत्म हो गई दोस्तों, बहुत आवाज़ कर रहे हैं। हाँ, ये स्टार्टर है, इसको हम निकालेंगे। और दोस्तों इसको निकालने के लिए पेपर बहुत हीट हो गए दोस्तों। ये देखिए पेपर पूरा टूट रहे हैं। हम निकालने की कोशिश करते हैं पेपर, ताकि टूटे नहीं। ठीक है दोस्तों, इस रोड की मदद से हम दोस्तों आस्ते आस्ते ठोकेंगे, ताकि पेपर टूटे नहीं। देखिए दोस्तों बहुत ईजी से निकल गया। अब दोस्तों ये रोटर को संभाल कर रखिए, ताकि एक भी स्क्रैच आ जाएगा तो कट जाएंगे तार, बहुत बारीक होते हैं। ठीक है दोस्तों, हम संभाल कर साइड में रखते हैं। चलिए हम इस वायरिंग को निकालते हैं कूलर की मदद से। ये दोस्तों, इसे आपका 1 नंबर 2 नंबर वायरिंग निकाल सकते हैं। 6201 6202 में दोनों वायरिंग को निकाल सकते हैं। हम इस तरह से रखेंगे दोस्तों, और इस तरह से लगाएंगे दोस्तों इसमें, और ये पिन लगाएंगे इसमें। और ये पिन लगाएंगे ताकि इसको लॉक हो जाए। और ये जैसे हम इसको घुमा के इस तरह से, देखिए दोस्तों इस तरह से घुमाएंगे, इसे घुमा के नीचे करेंगे, बहुत ईजी से निकल जाएंगे वायरिंग। देखिए दोस्तों निकाल दिया है।
इस तरह से निकलना है दोस्तों। कपड़े की मदद से दोस्तों हम साफ कर लेंगे। हमारा एक वायरिंग निकलेगा दोस्तों, ठीक है। हम अभी दूसरे वायरिंग निकालते हैं। ये है दूसरा वायरिंग। देखिए दोस्तों, हम एक वायरिंग निकाले, एक दूसरा वायरिंग निकाल रहे हैं। दोस्तों हमारे चैनल पर आए हैं, नए आए हैं तो बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तों, नई नई वीडियो देखने के लिए दोस्तों। मेरे चैनल पर दोस्तों नए नए वीडियो आते रहते हैं। ये हर प्रकार के वीडियो रहते हैं, पंखा से लेके मोबाइल चार्जर से लेके इमरजेंसी लाइट तक, LED बल्ब तक भी हमारे चैनल पर आते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ठीक है। हम इसको साइड रखते हैं दोस्तों, हम इसको भी साफ कर लेंगे। और दोस्तों फिटिंग करेंगे इसमें बेरिंग नया। हम 6201 6202 का एक बेरिंग लिए हैं दोस्तों। SEH कंपनी का बढ़िया बेरिंग होता है दोस्तों। ये जो कंपनी है दोस्तों बेरिंग का दोस्तों, बहुत अच्छा बेरिंग होता है दोस्तों, जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, चलने में भी अच्छा है दोस्तों। हम इसे लगाएंगे बेरिंग में और इसको हमें से मेरे की मदद से ठोकेंगे। हमें दोस्तों सिर्फ बीच में हथौड़ी नहीं मारना है। हमें इधर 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 सामने 4 कोने भी मारना, ताकि आराम से बेरिंग बैठ जाए। ठीक है दोस्तों, देखिए एक वायरिंग हो गई दोस्तों। अभी हम दूसरा वायरिंग ले लेते हैं। यह नंबर देख सकते हैं 6201, इसका नंबर दिखाते हैं आपको 6202। ये कॉमन है दोस्तों, यही सब वायरिंग लगते हैं पंखे में, वॉल फैन में दोस्तों, सीलिंग फैन में। इसको हम ठोक लेते हैं दोस्तों इसी तरह से। दोस्तों हमारा तो हो गया दोस्तों ठोके। दोस्तों हम इसको फिटिंग करते हैं। इससे पहले दोस्तों हम चेक कर लेंगे, क्योंकि कटा रहेगा तो हम इसको पंच करेंगे। लेकिन दोस्तों ये जो कटे नहीं हैं शाफ्ट, ये नहीं कटे दोस्तों, हम फिटिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले दोस्तों हम ये ऊपर का भाग फिटिंग करेंगे इस तरह से। इस तरह से लेंगे, पुश करेंगे। देखिए, और दोस्तों ठीक है इस तरह से। और दोस्तों हम इसमें चलाएंगे, बोर्ड दोस्तों उठाते हैं। ठीक है दोस्तों, ये बढ़िया दोस्तों, हमें भी जो है दूसरे दोस्तों में सफाई करना होगा। इससे पहले दोस्तों हमने मार्किंग किया था, देखिए वो मार्किंग हो गया दोस्तों, मार्किंग करते हैं। देखिए मार्किंग किया है और दूसरा इधर है दोस्तों, ये देखिए इसे होली मैच हो गया, इसे हम टारगेट करेंगे।
थोड़ा सा दोस्तों सब टाइट करेंगे, एक बार पूरा टाइट करेंगे दोस्तों, हमें थोड़ा सा टाइट करना है। देखिए इस तरह से टाइट करने के बाद दोस्तों अंदर से जस्ट हमारा टाइट हो जाए। देखिए दोस्तों अच्छी तरह से टाइट करेंगे। देखिए इसका दोस्तों चालू दिखाते हैं आपको। इसकी जो है दोस्तों ठीक है दोस्तों, देखिए चेक करके बताते हैं आपको। और दोस्तों हम बॉडी शॉट भी चेक कर ले रहे हैं। ठीक है दोस्तों, ये सही हो गए दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।